Maji yale izuko ika corona covid test chos kya yale chos tenang thugu tu positive bin sok pomu tu pisas nga bin sok le baki thugu na ote thugu tu pa bin sok tene khon tin chap report puchik le wachang danda khon so so khato lam chuk sok yale tene ke phone yara ki nga uzuk song ama le bin sok zete thi ra ta bin na so so yod lo jak mar dun bora jak lo tene khirang ote ka ram chus duk zis bin yale ta dang phitok ban chin ne phone yara ki mun jin ang phone yara le nga ya thama ngaya rang changka borte nang charuk baki rop po phuts lo yale tene nga ngona parishan son tene la gor yons pin ika yons stas pa ne mane jang ra thugu thite char gyale ko ne report lep lep sip thama nyam po kya yale report po leps tene nan tene kon susu chos nok pale o de ko ne contact na 190 kushik du pinyale te thama pura chuti tang se phut gyale tene nga dang jok shi request chos pen kan ka ru ta nge nyen kan bo number yot kan bo ngai chos pin parents ba ki nang tam support chang matang jale tene nga thama ju ju kan ka ru phone tang se ko ezuk chos pin chang ngai zuk chang ma song yale tene daksa nga tok ne daksa chik pe gandu se ne principal azis pa ne dc khane order ko magistrate khane zuk khong zitu gale te nga ka ne ka phone tang sen magistrate ang phone ne na mera ta nga ang ka ru chen jekan ma ne ha ma go tene thu gu chang ka khiran chang ka du khala nga ya chen jang ma sum ma ne mera zis pin ko chang ka nga jug ma dang ste pat mus te ma nya ne nga ka zu ta khan jik pat miru pa le ode contact na 192 student yot kya gale student nang teacher pura test yot kya gale ta te un ma ne phute khampa song se nok le khampa song se nok nan ma khone family ang jarche no halal ngai to zeme ki i ka thik merak zar i ka thik rak ba ki thugu ro pa phut tok le khona ngai ngai ra zeme bari ka khampa khel jas pa to ma ne ma phut sia le thugu tuk halal ki na juk tera le kene i sa han la ta sa khon na ko yut ka ne at khon la test chos te no ki ma chua khet te nok le o tun pat ma chua khet te nok le o tun chos zak ni ale thi rak zis ngai i ka ne thugun kherche cho jang yang juk ma ne phone i sa re message ma rak ki ma kher zen jing no le ta ngai dak sa sik ka shung si duk se ni ale ka ne yang juk ngai majbur jik son se media pot tin bale te man ta khon ngai ale content men da juk chos te ni mo la khala kene mi ma ne ma pe ga ngai na yang pe chos ko la ni la ko shi o tun na nga ha ma ko le ni po ma positive duk zak ya le thu yo jes pa nga ma book shi kyong go shit pen tong ma kyong pen yale get ne ma na yong ma pen le dang nga o te acha na phone yo school yo sun ba ne ma ne i philok pone gari jik jik ta ngi tang khe du yale o to ni nga yang ha ma go le gok shin content me in jete nok sam te nga ma pen le ma ne thag ring ne ma ne thong na thong zuk chi sa te ni nga ya da sa thor che la da sang ta ina nga ta student khu tu nga ta yuk ta chala le so che la nga ya tu ang so ba ki kon kharji ang ma do na ma ne nga ma ne ko la chang ma do na ina o to sam ba sa hospital media ba su in nga la ta ma ne ye cha su zikan su in ना संबिक साल वस बला ना जे ठुक सं काय छी छन खर्जी आ मजा ता खर्जी जाने नि मा सिर खर्जी ना सं आया छन काय ता कि रंग जमा सुन मा ने ता दुस्त नो ता जक संबा साल वस बले ता खान जि गों गोस बले कम से कम एका पे डिटेल खेरेन यांका एरिए खेचेन ओतो डिटेल बुस डी योन जते लोले ठीरा गाय ठुगु छ सोंस दुगुन जस पिन बाते ना खने यांक मैम ले जिक्सु सारा सु फोनियोंस बिना यांक कैंसिल जो जिरंजिन ना ओ ने लोन लेप जाले तने आ इका शुंस दुक्सिन ले दरुंग दांग छान मुंडिक छचा दुक्स बिन ले माने मुंडिया मा से ता अमेरिका ले छन दुक ने वांगे या दुक्स बिन ले दुक्स ला गाय दुक्स ले इका जमा जीर दिना छमा छन ओ छमा पर ले नो दांग ना खाजी कर दुन क्या गाड़ी टू का मैंने पता खोना मसूम है लेते नहीं कि कई उस पर नहीं माने खोना जरा ना था सुप खां तो खेर खान माने माने मिलूंगे ये गुना स्टाकन चिक चिक मिलूंगे सर सबसे पहले तो हम करेंगे मेरा नाम प्रदीप कुमार है मैं जवाहर नवोदय विद्यालय उपप्राचार्य के पद पर कार्यरत हूँ कभी तीन चार दिन हो रहा है यहाँ पे कुछ बच्चों पॉजिटिव हुआ है तो काफ़ी पेरेंट्स का हमें फ़ोन आया है कि उनके ये पूरा मसला क्या है सर इसके बारे में थोड़ा सा हमें बताएंगे पूरा मसला ये है कि शुक्रवार को 107 बच्चों का कोविड टेस्ट हुआ था जिसमें शनिवार को रिपोर्ट आई तो उसमें 12 बच्चे कोविड पॉजिटिव पाए गए उसके बाद दो दिन जिला कार्यालय की तरफ से बच्चों को यहीं रखा गया सोमवार शाम को जिला कार्यालय से आदेश प्राप्त हुआ कि बच्चों को जो निगेटिव हैं उनको छुट्टी देना है कोई स्कूल बंद करना है और जो पॉजिटिव हैं उनको यहीं कंटेन करके रखना है बच्चे थे सर जो पॉजिटिव हुआ जो टेस्ट किया कितने बच्चों को
कुल 107 बच्चों को टेस्ट किया गया, जिसमें से 12 बच्चे पॉजिटिव पाए गए, जिनमें से 7 लड़कियां थी और 5 लड़के थे। तो स्कूल की तरफ से यहाँ बच्चों को जो अभी पॉजिटिव हुआ है, तो हमने सुनने में यह आया कि ये स्कूल जो है कंटेनमेंट जोन में रखा गया है। हमें नहीं लगता है कि ये कंटेनमेंट किया हो, क्योंकि लोग आते हैं अपने बच्चों से मिल के जाते हैं, तो क्या कहेंगे सर इसके बारे में? बच्चों की मिलने की जो व्यवस्था है, बच्चों से दूर रहकर मिलने की व्यवस्था का प्रोविजन किया गया, क्योंकि बच्चे छोटे हैं, उनके मानसिक और जो उनका साइकोलॉजिकल इशू है उसको ध्यान में रखते हुए ये व्यवस्था की गई है कि पेरेंट्स अपने बच्चों से दूर से मिल सकते हैं। तो बच्चों को ये खाना किस तरह खिला रहा है? बच्चों को खाने की व्यवस्था हमारे मैस के जो वर्कर हैं उनके माध्यम से हम वहाँ पर पहुँचाते हैं, बच्चे अपनी प्लेट्स में अपने आप अपने भोजन की व्यवस्था करते हैं, हम बच्चों को उधर उपलब्ध कराते हैं भोजन। उनका पेरेंट्स का ये भी कहना था कि यहाँ से काफ़ी सारे बच्चों जो है ये यहाँ से ले गया है, तो अभी कुछ 6-11 बच्चे इसमें है सर, तो पेरेंट्स का ये भी शिकायत है, तो इसके बारे में आपका क्या कहना है? देखिए, करीबन 4 दिन पहले की बात है कि हमें एक ये इन्फॉर्मेशन आया कि कई सारे बच्चे जो हैं, बहुत सारे बच्चों को यहाँ पे फीवर, कफ या हमें जो इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेसेस के जो सिम्टम्स हैं, तो उसी दिन हमने करीबन 4 बजे करीब 2 टीमें भेजी, एक मेडिकल टीम जिसमें डॉक्टर था, डॉक्टर जो बच्चों को एग्जामिनेशन करने के लिए भेजा, दूसरा हमने साथ में टेस्ट कोविड टेस्ट के लिए हमने एक और टीम भेजा। तो 2 टीमें जो हैं 4 दिन पहले यहाँ हमने भेजा था, उसमें करीबन 106 बच्चे जो थे उनको वो सिम्टोमेटिक थे, यानी उनको थोड़ा सा हल्का सा बुखार खांसी थी, तो उन 106 बच्चों को फिर हमने टेस्ट कोविड टेस्ट लिया। दूसरे दिन उसमें से 11 बच्चे जो है पॉजिटिव आए, तो उसके बाद हमने 11 बच्चों को जो है यहाँ स्कूल में ही, जिसमें 5 बॉयज़ हैं और 6 जो हैं गर्ल्स हैं, तो इनको हमने यहाँ पर आइसोलेट किया। मैं आपको ये बता दूं कि जितने भी सारे बच्चे हैं जो भी सिम्टोमेटिक हैं या जो पॉजिटिव हैं वो सब स्टेबल हैं, उनके जितने भी वाइटल्स हैं वो बिल्कुल परफेक्ट हैं, ठीक ठाक हैं। हाँ, जैसे इस वक्त हमने देखा कि कुछ पेरेंट्स को कुछ इश्यूज थे डाइट को लेके कि बच्चे जो हैं खाना ठीक से नहीं खा रहे थे, तो हम अभी यहाँ पे आए, हमने पेरेंट्स से भी बात की, हमने डिस्टेंस रखते हुए हमने बच्चों से भी बात की, तो बच्चे यही कह रहे थे कि चूंकि बाकी सारे बच्चे जो है अपने घर चले गए हैं, तो ये बच्चे जो हैं थोड़ा सा आइसोलेटेड या थोड़ा डिस्ट्रेस में थे कि बाकी सारे बच्चे चले गए वो रह गए हैं। तो फाइनली लेकिन हमने ये डिसाइड किया कि पेरेंट्स और बच्चे तीनों मिल के हमने ये हमारा ये डिसीजन हो कि वो जो है, और चूँकि 4 दिन ऑलरेडी हो चुके हैं, 3 दिन के बाद इनको जो है ये घर जा सकते हैं, तो 3 दिन अब बच्चों ने ये डिसाइड किया कि वो यहीं बैठें। हमने इनको एक ऑप्शन ये भी दिया कि अगर महाबुद्धि हॉस्पिटल में ये लोग शिफ्ट करना ले जाना चाहें, तो हमने कहा था कि हम इनको महाबुद्धि हॉस्पिटल ले लेंगे, लेकिन चूँकि हमने ये भी कहा कि यहाँ पर भी माहौल अच्छा है, यहाँ बाथरूम का फैसिलिटी है, यहाँ पर ऑलरेडी इस हॉस्टल में बहुत पहले से बैठ रहे हैं, तो फिर बच्चों ने फाइनली